अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर दें और साथ ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि इस तरह की मज़ीद मज़ेदार सी वीडियो आपको बआसानी मिल सके।